أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. الحمد لله تعالى سورة النساء کہ جس سورت کا دعویٰ اور مرکزی عنوان بھی یہی ہے، اصلاح معاشرہ. اصلاح معاشرہ کے اندر سب سے پہلے اس صورت میں یتیموں کا تذکرہ کیا گیا، کیونکہ وہ دوسروں کے رحم و کرم پر ہوتے ہیں اور بے بس اور مجبور ہوتے ہیں، یعنی معاشرے کے سب سے کمزور افراد ہوتے ہیں. دوسرے نمبر پہ عورتوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ وہ بھی یتیموں کی بنسبت اگرچہ کم، مگر پھر بھی اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے اعتبار سے مردوں کے مقابلے میں کمزور ہوتی ہیں. عرب معاشرے کے اندر اسلام کے آنے سے پہلے عورت کی جو حالت تھی اس سے آپ بخوبی واقف ہیں، اور عرب حضرات ان کے ہاں تعدد ازواج کے لیے کوئی شرط، کوئی قانون اور کوئی حد بندی نہیں تھی. جس طرح کہ آپ سن چکے ہیں کہ دو روایات کے ایک صحابی آئے، اسلام قبول کیا تو ان کے عقد میں 10 عورتیں تھیں، دوسرا آدمی آیا اسلام قبول کیا اس کے عقد میں 8 عورتیں تھیں. تو اسلام نے جو مباح قرار دیا اور جس چیز کی رخصت دی ہے، فرض عین کے درجے میں حکم نہیں دیا بلکہ رخصت دی ہے، اس کا عدد کتنے تک ہے؟ 4 تک ہے. تو تعدد ازواج کے حوالے سے اس سے پہلے تفسیر ضیاء القرآن کے حوالے سے بھی بات ہو چکی ہے، لیکن یہ مسئلہ بڑی اہمیت والا ہے، اس لیے کہ بیرونی دنیا کے اندر تو ایک سے زائد نکاح کرنے پر بالکل پابندی عائد ہے، اور وطن عزیز کے اندر بھی ایسے لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے جو ان قوانین کے اوپر اور قرآن مجید کی ان حدود کے اوپر اعتراضات اور تنقید کرتے رہتے ہیں. ایک بہت ہی خوبصورت مضمون اس کے حوالے سے تفسیر البیان میں حضرت مولانا محمد اسلم شیخو پوری رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے، ہے بالکل مختصر مگر عقلی اعتبار سے بڑا جامع اور معنی ہے، چند الفاظ ہیں، آپ حضرات اس کو سماعت فرما لیں. بہت ہی خوبصورت الفاظ فرماتے ہیں، آج کل کے حالات کے اعتبار سے، آج کل کے حالات کے اعتبار سے انسان کے لیے سب سے بہتر صورت تو یہی ہے کہ اس کی ایک ہی بیوی ہو. آج کل کے حالات، ابھی تو ان کی شہادت کو بھی کافی عرصہ گزر چکا ہے، جب وہ یہ الفاظ لکھ رہے تھے اس وقت کہہ رہے ہیں کہ آج کل کے حالات کے اعتبار سے انسان کے لیے سب سے بہتر صورت تو یہی ہے کہ اس کی ایک ہی بیوی ہو.
इसलिए कि आम तौर पर एक से ज्यादा शादियों की सूरत में अदल को मलहूज रखना मुश्किल हो जाता है, अदल को मलहूज रखना मुश्किल हो जाता है। बसा औकात पहली बीवी दूसरी को बर्दाश्त नहीं करती या दूसरी की पहली से बन नहीं पाती, जिसकी वजह से घर का अमन और सुकून तबाह हो जाता है। लेकिन चंद शराइत और कुयूद के साथ चार शादियों की रुख्सत और इजाजत है। पहली शर्त, तीन बड़ी शर्तें जिक्र कर रहे हैं। पहली शर्त यह है कि मर्द अखराजात बर्दाश्त कर सकता हो, एक से ज़ायद बीवियों के क्या है अखराजात बर्दाश्त कर सकता हो। नंबर दो, सबके जिनसी हुकूक भी अदा कर सकता हो। समझ आ गई? ये नहीं है कि एक से शादी कर ली अब दूसरी को छुट्टी कर दी। समझ आ गई जनाबे वाला? फरमाया नहीं, अखराजात भी बर्दाश्त कर सकता हो। दूसरा ये है कि सबके जिनसी हुकूक भी अदा करने पर क्या हो, कादिर हो। समझ आ गई? तीसरी ये है कि उसे यकीन हो कि मैं इन सब में अदल कर सकूंगा। इन तीन शर्तों के साथ फिर उसको एक से ज़ायद निकाह की क्या है, इजाजत है। आगे सुन नजरा। अब फरमाते हैं कि इस्लाम ने जो तअद्दुद अज़वाज की इजाजत दी है, इस पर मुसलमानों को शर्माने या फासिद तावीलात के जरिए इनकार की कोई जरूरत नहीं। इसलिए कि हमारा जो वो अफराद हैं जो मीडिया पर बैठते हैं, बड़े बड़े एंकर पर्सन हैं, पर्सनानियां हैं जनाबे वाला, उनको फिर शर्म महसूस होती है कि देखो जी हम इस उनवान पे कैसे बात करें कि एक से ज़ायद निकाह कर लें, दो कर लें, तीन कर लें, चार कर लें। ये तो जनाबे वाला जो पहली औरत घर में बैठी है उसका फिर क्या बनेगा जनाबे वाला, उसके हकूक का क्या बनेगा जनाबे वाला, तो वो बड़े शर्माते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं। कुरान में अल्लाह ने जिस चीज़ का हुक्म दिया है उस पे मुसलमान को शर्माने की क्या ज़रूरत है? तवज्जो फरमाएं ज़रा। इसलिए दो तीन बातें इन्होंने बड़ी खूबसूरत जिक्र की हैं। तो इस पर मुसलमानों को शर्माने या फासिद तावीलात के ज़रिए इनकार की कोई ज़रूरत नहीं है। अहले इल्म ने मुतअद्दद ऐसे नकली और अकली दलाइल पेश किए हैं जिनके मुतालिया के बाद कोई भी शख्स तअद्दुद अज़वाज की ज़रूरत से इनकार नहीं कर सकता। कहते हैं उस पर चंद एक दलाइल दर्ज ज़ैल है। नंबर एक, फरमाते हैं मुसलमान के लिए सबसे बड़ी दलील अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत है। बस इससे बड़ी और कोई दलील है ही नहीं। जब कुरान कह रहा है, कुरान इजाजत दे रहा है शरायत के साथ के एक दो तीन चार, तो अब उसके बाद किसी और दलील की कोई जरूरत नहीं है। समझ आएगी जनाब? मुसलमान के लिए सबसे बड़ी हुज्जत और दलील अल्लाह की किताब और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और किताब और सुन्नत से इसके साबित होने में कोई शक ही नहीं है। लिहाजा जब कुरान कह रहा है, अल्लाह के नबी का फरमान कह रहा है, तो फिर इससे बड़ी और कोई दलील हो ही नहीं सकती। फिर हमें इसके ऊपर शर्माने की, फासिद तावीलात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इस बात जो अगली बात है इसको और बड़ी तवज्जो से सुनना, बड़ी तवज्जो से। अगर कोई आदमी तअद्दुद या अज़वाज का इनकार करे कि नहीं बस एक ही है, दूसरी जो है ये ठीक नहीं है, तो कुरान मजीद की सीरत से आप क्या सुन चुके हैं, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक बीवी थी या एक से ज़ायद थी? ये असल में बड़ी अजीब एक दो बातें उन्होंने जिक्र की हैं अकली तौर पर, जो आपके लिए बहुत फायदा मंद होगी। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक बीवी थी या एक से ज़ायद थी? तो इससे साबित होता है कि ये सिर्फ कुरान का मसला नहीं है, कुरान से पहले भी जो अंबिया आए हैं वो भी एक से ज्यादा शादियां करते थे। समझ आएगी जनाबे वाला? अब कोई इनकार करना चाहे तो उसकी अपनी मर्जी की बात है, मगर ये अकली बात है, इसको आपने जेहन में बिठाना है। जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक बीवी तो मक्का के अंदर कयाम पजीर है, उसकी औलाद है, और दूसरी बीवी मुल्क शाम के अंदर है बीवी सारा जनाबे वाला। आगे देखिए, जनाब याकूब अलैहिस्सलाम का और यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा तज़किरा कुरान में है। याकूब अलैहिस्सलाम की एक बीवी थी या एक से ज़ायद थी? यूसुफ और बिन्यामीन अलग थे और बाकी भाई क्या थे भाई? इससे साबित होता है कि भाई ये सिर्फ कुरान का मसला नहीं है, ये दुनिया की मुसल्लमात में से जो मुसल्लम तारीख है दुनिया की जनाबे वाला, उसके अंदर ये बात साबित है कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा तो तौरात में भी, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा इंजील में भी है, और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा ज़बूर में भी है।
पहली आसमानी किताबें जिनको यहूदो नसारा भी मानने का दावा करते हैं, उनमें उनके नबियों के भी एक से ज्यादा निकाहों के करने का क्या है भाई, तज़किरा है। आगे देखिए, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और दीगर मुकद्दस और मजहबी शख्सियात ऐसी हैं जिन्होंने एक से ज़ायद क्या किया है, शादियाँ की हैं, समझ आएगी जनाब वाला, और उनकी औलादें हैं। अगर ये नाजायज अमल होता, अगर ये अमल क्या होता, बस असल बात यही है। पहले ना देखो ना, हम अमल कर सकें या ना कर सकें, हम इस रुख्सत से फ़ायदा उठा सकें या ना उठा सकें, कम अज़ कम हमारा इसके हक और सच होने पर ईमान और यकीन तो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम इस हुक्म का ही इनकार कर दें कि नहीं ये कौन सा हुक्म है जनाब वाला। अगर ये नाजायज़ अमल होता तो इनमें से कोई भी इसका इर्तिकाब ना करता, किसी भी आसमानी किताब में तअद्दुद अज़वाज से मना नहीं किया गया। समझ आ गई जनाब वाला, ये दो बातें होंगी। दो बातें इन्होंने वही जिक्र की हैं जो आप तफ़सीर ज़ियाउल क़ुरान के हवाले से सुन चुके। एक तो ये है कि मर्दों के मुकाबले में औरतों की तादाद क्या है, दुनिया में ज़्यादा है। फिर जंगों के नतीजे में और औरतों की तादाद क्या है भाई, बढ़ जाती है। तो ज़ाहिर बात है कि या तो एक सूरत ये है